दोस्तों, हमारे देश में रहस्यमयी मंदिरों की कोई कमी नहीं है। तो आज हम बात करते हैं एक ऐसे ही अनूठे शिव मंदिर की जो 39 साल में बनकर तैयार हुआ। दोस्तों, यह मंदिर एशिया का सबसे ऊंचा शिव मंदिर माना जाता है और इसकी ऊंचाई है 111 फीट और यह मंदिर द्रविड़ शैली में बना हुआ मंदिर है और इस मंदिर का नाम है जटोली शिव मंदिर। दोस्तों, इसकी एक बात बहुत ही दिलचस्प है कि जब इस मंदिर के पत्थरों को थपथपाया जाता है तो उसमें डमरू की आवाज़ आती है। तो दोस्तों, उम्मीद है कि ये रोचक जानकारी आपको पसंद आई होगी। तो आगे ही ऐसी ही रोचकपूर्ण जानकारी के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, तो बेल आइकन दबाना ना भूलें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।